क्या आपने कभी सोचा है कि ये रोड रोलर जिसके पहिए किसी भी प्रकार के ग्रिप नहीं होने पर भी चढ़ाई पर फिसलते क्यों नहीं? तो देखिए, चढ़ाई वाली सड़क पर ग्रेविटेशनल फोर्स रोड रोलर को नीचे की ओर खींचता है, लेकिन रोड रोलर बहुत ही भारी होता है, जिसका भारी वजन रोड रोलर पर डाउनवर्ड फोर्स क्रिएट करता है और रोड रोलर सड़क पर मजबूत पकड़ बना पाता है। रोलर के टायर का सरफेस एरिया भी ज्यादा होने के कारण इसे अच्छी ग्रिप मिल पाती है और साथ ही रोलर का इंजन इसे आगे बढ़ने में मदद करता है। और इसी तरह एवॉर्ड अंशुमन भी आसानी से इस रोड रोलर को इस गिरगर्दन घाट से भी आसानी से पार कर लेते हैं। अवार्ड अंशुमन पूछेगा तो पता चलेगा ना। अवार्ड अंशुमन।